आज जब मैं शहर जा रहा था तो मुझे रास्ते में एक छोटा सा चिड़िया का बच्चा मिला जो कि अभी उड़ नहीं था सकता। मैंने इसको लाके अपने छोटे पैरेट के साथ छोड़ दिया। तो कोई मुझे बताए इसको फीड में क्या देते हैं। तो आज दोस्तों हमने अपने सारे बर्ड्स बाहर निकाल के फ्री फ्लाई के लिए रूम में छोड़ दिए। हमारा इतना प्यारा बर्ड है, हमारे पास बार बार आके बैठता है और इतनी ज्यादा गर्मी थी कि आज मैं आपको क्या बताऊं, बर्ड बार बार आके हमारे हाथ के ऊपर बैठ के और पानी पीना शुरू कर देते। तो हमने आज सारे बर्ड्स आजाद कर दिए थे। अब ये छोटे से पिंजरे से निकल के बड़े रूम में शिफ्ट हो गए हैं। तो रात को हमारे पास दो भाई आए थे जिनको हमारा मुर्गा बहुत ज्यादा पसंद था। भाई टिकटॉक से मेरी आईडी देख के आए थे तो हमने इनको इनका मुर्गा दिया। मुर्गा माशाल्लाह बहुत ही कमाल का था। हमने इनको तोहफा ही दे दिया, इतना सस्ता दे दिया। तो भाई बहुत खुश थे। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर